खबर मध्य प्रदेश से है, जहां कल रात से उज्जैन सहित आसपास के जिलों में भी अच्छी बारिश का दौर फिर एक बार शुरू हुआ। रात को धीमी रफ्तार से हो रही बारिश ने सुबह तेज बारिश का रूप लिया और करीब 9 बजे से उज्जैन सहित आसपास की तहसीलों और जिलों में तेज बारिश होने लगी। आपको बता दें कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध जानकारी के अनुसार पश्चिमी मध्य प्रदेश में घने बादल छाए हुए हैं और सभी जिलों में तेज बारिश की संभावना अगले 24 घंटे तक बनी हुई है। वहीं वेधशाला से मिली जानकारी के अनुसार उज्जैन में अब तक 378 मिलीमीटर बारिश इस सीजन में दर्ज की जा चुकी है।